अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? कैसे हैं आप लोग सब? अच्छा, अभी मैं और हस्बैंड जो है ना गए हुए थे आई टेस्ट करवाने। तो वापसी पे जो है वो हम लोगों को यहाँ पे पिज़्ज़ा मैक्स नज़र आया, क्योंकि हम लोग आए हुए थे गुलशन के साइड पर। अच्छा, हुआ कुछ यूँ था कि हम जब विंटरलैंड गए थे ना, तो वहाँ पे हमें डिस्काउंट वाउचर मिला था, जहाँ पे हमें 20% पिज़्ज़ा पे ऑफ़ मिला था। तो खैर वो मेरे पास ना रखा हुआ था पर्स में, और इत्तेफाक से उसकी जो वैलिडिटी थी वो भी 31 अगस्त तक थी। तो बच्चों ने मुझे कहा कि मम्मा फिर वो एक्सपायर हो जाएगा रखा रखा, तो ऐसा करते हैं हम लोग पिज़्ज़ा मैक्स चलते हैं, क्योंकि इत्तेफाक से वो सामने ही ना नज़र आ गया था। और अमूमन होता है ऐसा ही हमारे साथ कि जब भी हमें कोई डिस्काउंट वाउचर मिलता है या कोई ऑफ़ मिलता है, तो हम कभी भी उसको टाइम पे अवेल नहीं कर पाते। लेकिन वो पता नहीं क्या हो पाता है कि हो ही नहीं पाता उस टाइम पर, और वो फिर टाइम निकल जाता है, क्योंकि इतना कोई कम टाइम होता है और वो फिर बाद में ही जाना होता है, उस टाइम पर ना जाना नहीं होता। कभी भी डिस्काउंट ऑफ़र हो गई या वाउचर हो गई, कभी भी ना मेरे काम नहीं आती, मतलब मुझे राशि ही नहीं आती है। लेकिन खैर इत्तेफाक से अभी जो है वो सामने ही नज़र आ गया, और फिर पर्स में भी रखा हुआ था वाउचर। तो बच्चों ने कहा कि मम्मा चलते हैं। तो खैर फिर हम लोग इधर आ गए थे। अच्छा, फ़र्स्ट टाइम मैं इस ब्रांच में आई थी गुलशन की, तो ये मुझे थोड़ी सी छोटी लगी, लेकिन ये कि अब हम आ चुके थे तो कुछ कर नहीं सकते थे। दूसरा ये कि यहाँ पे सैलेड वगैरह भी नहीं था, और पिज़्ज़ा जो है वो बगैर सैलेड के ना मुझसे बिल्कुल भी नहीं खाया जाता। लेकिन अब मजबूरी थी तो क्या कर सकते थे। तो खैर अभी हम फिर यहाँ आ चुके थे, और अब बैठ भी चुके थे और ऑर्डर भी कर चुके थे। तो बस अभी हम लोग यहाँ पे अपना खाना पीना एंजॉय कर रहे हैं, और बस खा पी के फिर अभी हम लोग इधर निकल गए थे। और हम लोग जा तो खैर घर की तरफ रहे थे, लेकिन फिर हुआ यूँ कि कुछ अचानक ना रास्ते में हमारा जो है वो चेंज हो गया, क्योंकि आज जो थी वो 12 अगस्त थी। तो फिर बच्चों ने कहा कि अभी हम निकलें तो फिर हमें थोड़ा लाइट्स वगैरह दिखा दें, क्योंकि फिर 13 अगस्त की जो रात होती है, यानी कि जब 14 अगस्त स्टार्ट हो चुकी होती है, तो उस टाइम को इतना रश हो रहा होता है बाहर कि आप बिल्कुल भी ना जा नहीं पाते हैं। बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जैम हो रहा होता है, और फिर हुल्लड़बाजी भी बहुत मची हुई होती है, तो जाना भी कुछ मुनासिब नहीं होता। तो खैर फिर हम लोग अभी 12 अगस्त की ही ये रात है, क्योंकि लाइट्स वगैरह तो खैर लगी चुकी थी। तो फिर हम लोग आ गए थे देखने के लिए, और हम सिटी की साइड पर आए हुए थे। तो अभी हम वही देख रहे थे। अच्छा, हमें जो ये डिस्काउंट वाउचर मिला था ना विंटरलैंड की तरफ से पिज़्ज़ा मैक्स का 20% ऑफ़ का, जो कि सिर्फ पिज़्ज़ा पे था, तो इसका खैर मुझे कोई ख़ास फ़ायदा नज़र नहीं आया, क्योंकि इनकी ऑलरेडी इतनी अच्छी डील्स वगैरह आई हुई होती हैं कि वाउचर वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि वाउचर जो है वो थोड़ा और महंगा पड़ जाता है अगर हम डील्स के मुनासबत से देखें तो बहरहाल अच्छा, सबसे पहले तो आप सबको मेरी तरफ से और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से, तमाम पाकिस्तानियों को जो पाकिस्तान में है, जो पाकिस्तान से बाहर है, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरी यूट्यूब फैमिली हैं और जो नहीं भी हैं, सबको बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक हो। और हर साल हम जश्न आज़ादी बहुत जोश व खरोश के साथ मनाते हैं, और भाई मनाना भी चाहिए, क्यों ना मनाएं, क्योंकि हमारी आज़ादी का दिन है। और आज़ादी जो है एक बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की, और ये उसकी कीमत वही लोग समझ सकते हैं जो आज़ाद नहीं है। यानी कि जैसे कश्मीर वग़ैरह है, आप उनसे पूछें कि आज़ादी की कीमत क्या है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम जितना शुक्र अदा करें कम है कि हम एक आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं, हम आज़ादी की सांस ले सकते हैं, आज़ादी की सांस को जी सकते हैं। लेकिन कभी कभी बहुत अफसोस होता है कि हम आज़ाद तो हैं, लेकिन सिर्फ नाम के नहीं, आज़ाद होते हुए भी हम आज़ाद नहीं हैं, क्योंकि इतने साल हो गए हमें आज़ाद हुए हुए, लेकिन आज भी हम उन्हीं चक्रों में लगे हुए हैं, उन्हीं टेंशनों में जो है वो अभी भी हम फंसे हुए हैं। अच्छा, अब की जो जनरेशन है ना, वो समझती है कि जो हमें आज़ादी मिली है ना, ये प्लेट में कोई सजी हुई मिली है, जबकि वो ये नहीं जानती है कि इसके पीछे हमारे आबा अजदाद ने, हमारे बड़ों ने, हमारे बुज़ुर्गों ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं, अपनी जानों का नजराना पेश किया है, फिर कहीं जाके जो है ये हमें आज़ादी मिली है। इतनी आसानी से हमें नहीं मिली है। कभी आप अपने बड़ों के साथ बैठे हैं, अपने दादा नाना, तो वो आपको किस्से सुनाएंगे कि किस किस तरह से जो है वो आज़ादी की जंग लड़ी गई थी, और किस तरह आज़ादी हासिल की गई थी, और किस तरह अपनी जानों का नजराना पेश किया गया था, अपनी जान माल सब कुछ कुर्बान की गई थी। अच्छा, रश देख के आप समझ ही गए होंगे, आपने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि अभी हम बंस रोड पर हैं। जी हाँ, हम बंस रोड पर हैं इस वक्त। और हुआ कुछ यूँ था कि खाना तो खैर हम लोग खा चुके थे, तो हस्बैंड ने कहा कि चलो कोई रबड़ी वगैरह कुछ खा लो, मीठा खा लो, आइसक्रीम वगैरह। तो इस वक्त खैर आइसक्रीम वगैरह का तो मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं था, और रबड़ी मुझे पसंद नहीं है, क्योंकि बचपन में मैंने रबड़ी खाई थी तो मुझे वॉमिटिंग हो गई थी। तो उसके बाद से ना मुझे पता नहीं क्यों एक चिढ़ सी हो गई, रबड़ी के नाम से भी चिढ़ हो गई। ये मुझे बिल्कुल भी रबड़ी अब पसंद नहीं है, मैं नहीं खाती हूँ। हालाँकि इतना टाइम हो गया, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं ना जो आपके दिमाग में ना पूरी तरह से वो असर करती हैं, वो आपके दिमाग से, आपके जहन से निकलती नहीं है। तो खैर मैंने कहा कि नहीं, मुझे रबड़ी तो नहीं खाना, मुझे रस मलाई फिर आप खिला दें। तो फिर हम लोग इधर आए थे, यहाँ बाबा रबड़ी बड़ी मशहूर है ये, तो यहाँ पर हम आए थे। तो ये था कि हम लोगों ने रस मलाई ऑर्डर किया था, और सिला को आइसक्रीम खानी थी, तो सिला ने अपने लिए स्ट्रॉबेरी और ब्लूबेरी मिक्स करके मंगवाई थी। तो वो खैर हम लोगों ने फिर यहाँ पर खा लिया था। तो ये कि रबड़ी जो है वो तो नहीं खाई थी, लेकिन ये कि रसमलाई खाई थी। तो रसमलाई यहाँ की अच्छी थी काफ़ी, तो यह है कि अच्छा लगा ठंडा ठंडा ना खा के।
अच्छा, वापसी पे ना फिर मैंने आइसक्रीम जो है वो पार्सल करवा लिया था, क्योंकि उस वक्त तो मूड नहीं हो रहा था आइसक्रीम का। तो ये था कि फिर पार्सल करवा लिया था कि बाद में फिर घर में खा लेंगे। तो इधर मैंने मैंगो फ्लेवर की जो है वो आइसक्रीम ले लिया था। और आजकल मैंगो फ्लेवर भी ना जो आ रहा है ना, वो बड़े कोई यूनिक स्टाइल में आ रहा है। वो मैंगो के ही शेप का एक मोल्ड होता है, उसके अंदर जो है वो होता है। तो बड़ा अच्छा लग रहा होता है देख कर ना, ऐसा लगता है कि जैसे वो मैंगो ही है। खैर, अभी हम लोग निकल गए थे वहाँ से, और ये मैं आपको बग्गी दिखा रही थी। अच्छा, ये सिटी साइड में ना ये बहुत ज़्यादा ही चल रही होती है, और लोग बड़े मज़े से इस पर सवारी भी कर रहे होते हैं। मुझे वैसे बड़ा शौक है पर्सनली बैठने का ना, कभी मैं बैठी नहीं, लेकिन अगर कभी मुझे मौका मिला तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर बैठूँगी। अच्छा, इस दफ़ा ना मुझे वो वाली रौनक इतनी नहीं लगी जैसी हमेशा होती है ना 14 अगस्त पे। थी रौनक, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं थी जैसे हर साल होती है लाइटिंग वगैरह ना। अब अच्छी बात है, हमें करना चाहिए, लाइटिंग वगैरह लगानी चाहिए, और इसके अलावा जो है वो जो भी झंडियाँ और झंडे ये सब चीज़ें हमें लगाना चाहिए। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि 14 अगस्त सिर्फ एक दिन का नहीं होता। सिर्फ ये नहीं कि हम सिर्फ 14 अगस्त का जो दिन है उसको सेलिब्रेट करें और फिर हम बाद में अपने आज़ादी के दिन को भूल जाए। नहीं, हमें ये दिन हमेशा सेलिब्रेट करना चाहिए और हमेशा याद रखना चाहिए, क्योंकि जैसे कि हम सबको ही पता है कि बड़ी जद्दोजहद तो कुर्बानियों के बाद हमें हमारा वतन हासिल हुआ है, और हमें शुक्र अदा करना चाहिए। वरना अगर अभी हम आज़ाद नहीं होते तो हम किस तरह रह रहे होते, ये भी हम सब जानते हैं अच्छी तरह। लेकिन अफसोस होता है अपने मुल्क का हाल देख के कि इतने सालों के बाद भी आज भी हम तरक्की नहीं कर सके। आज भी हमारा जो शुमार है वो तरक्की याफ्ता कौमों में नहीं होता, तरक्की याफ्ता मुल्कों में नहीं होता। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, और हम अभी तक वही अपने बुनियादी जो मसाइल हैं, बिजली, पानी, गैस, बेरोज़गारी, करप्शन, जराइम, इसी में फंसे हुए हैं। क्योंकि शायद अभी तक हमें कोई इस तरह के हुक्मरान नहीं मिले जो अपने मुल्क के लिए कुछ सोच सकें, अपने मुल्क को, कौम की फलाह बहबूद के लिए काम कर सकें। या फिर हम खुद ही ऐसे हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि जिस तरह आवाम हुक्मरान होती है तो वैसे ही आवाम होते हैं, जैसे आवाम होते हैं वैसे हुक्मरान होते हैं। तो शायद आवाम भी कम नहीं है और हुक्मरान भी कम नहीं है, कि हर कोई सिर्फ अपने फ़ायदे का सोच रहा है, अपने मफाद के लिए काम करता है, अपनी जेबों की फ़िक्र करता है, किसी को किसी से गर्ज़ नहीं है, कौन किस हाल में, इससे किसी को मतलब नहीं है। जब ज़ाहिर है सब अपना अपना सोचेंगे तो फिर ये तो फिर होना ही बनता ही है। तो बड़ा अफ़सोस होता है कि इतने सालों के बाद भी आज हम तरक्की नहीं कर सके। हालांकि हमारे पास किसी भी वसाइल की कमी नहीं है, कुदरती वसाइल हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है, हम उससे माला माल है, लेकिन हम उसका सही इस्तेमाल नहीं करते। अगर हम सही इस्तेमाल करें तो शायद हम भी पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच जाएँ। और सिर्फ झंडियाँ लगाने से या झंडे लगाने से या फायरवर्क करने से हमारी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं हो जाती। हमें मिलजुल के जो है वो अपने मुल्क की फलाह बहबूद के लिए काम करना होगा। अच्छा, यहाँ पर मैं आइसक्रीम दिखा रही थी आपको कि किस शेप की है, क्योंकि मैं ये चेक कर रही थी कहीं ऐसा तो नहीं कि मेल्ट हो गई, क्योंकि हमें थोड़ा सा टाइम लग गया था। तो ये आइसक्रीम वगैरह तो ये होता है कि ना फ़ौरन मेल्ट हो जाती हैं। तो मैं वही चेक कर रही थी कहीं ऐसा तो नहीं कि मेल्ट हो गई हो और ये मोल्ड से बाहर आ गई हो, तो सारा जो है ना वो वेस्ट हो जाएगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सही था। तो बहरहाल अभी बस अब हम घर की तरफ जा रहे हैं, और साथ में जो है वो हम रोशनियाँ भी देख रहे थे। वैसे तो कराची जो है वो कहते ही रोशनियों का शहर है, लेकिन पता नहीं हमारी जो रोशनियों का शहर है उसको किसकी नज़र लग गई है कि हमारी रोशनी ना मांद पड़ती जा रही है। बस अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को हमेशा शादो आबाद रखे, और दिन दुगनी रात चुगनी जो है ना वो अल्लाह ताला तरक्की दे।
अच्छा, आगे जो है वो मैं आपको नेक्स्ट डे की वीडियो दिखाऊंगी, जो कि 13 अगस्त की रात की वीडियो, यानी कि जब 14 अगस्त लग गई थी तो वो 5 स्टार चौरंगी पे जो है वो फायरवर्क वगैरह का एहतमाम किया गया था। तो घर से ये खैर करीबी था, तो खैर फायरवर्क वगैरह करना ठीक है, वो समझ में आता है। लेकिन जो लोग हवाई फायरिंग वगैरह करते हैं ना, वो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आता कि उसका क्या मकसद है। क्योंकि हर साल ये होता है कि कितनी जानें जो है ना इसमें चली जाती हैं, और अभी भी सुनने में आ रहा था कि कितने बच्चे हैं जो इस हवाई फायरिंग की नज़र हो गए। तो बड़ा अफसोस होता है सुन के कि हमारी ज़रा सी जो है वो कम अकली ये कह हालत कह लें, इसकी वजह से जो है वो कितने घरों के चिराग जो है वो गुल हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि इस पे जो है ना ज़रूर हुकूमत को सख्ती से नोटिस लेना चाहिए और सख्ती से मना करना चाहिए कि कोई हवाई फायरिंग नहीं होगी। खुशियाँ आप मनाएं, खुशियाँ सेलिब्रेट करें, उसका हक़ है, उस पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। वो जैसे दिल चाहे आप करें, झंडे लगाएं, झंडियाँ लगाएं, फायरवर्क करें, लेकिन एटलीस्ट हवाई फायरिंग नहीं करें कि इससे किसी का नुकसान हो। ऐसी हमें खुशी का अपनी सेलिब्रेट इस तरह हमें अपनी खुशी नहीं सेलिब्रेट करनी चाहिए कि जिससे किसी का जो है ना वो नुकसान हो जाए, और वो भी इतना बड़ा नुकसान हो जाए जिसका कोई अल्टरनेट ही नहीं हो। तो प्लीज़ इस चीज़ का जो है ना वो हमें हमेशा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि 14 अगस्त हो गया या फिर इंडिपेंडेंस डे के अलावा हमारे जो न्यू ईयर होता है उसमें भी ना ये फायरिंग वगैरह बहुत की जा रही होती है। तो प्लीज़ इस तरीके से अपनी खुशियों को सेलिब्रेट ना करें, अपनी खुशियाँ इस तरह ना मनाएं कि आपकी तो ज़रा सी खुशी है लेकिन वो किसी की ज़िंदगी जो है ना वो पूरी जो है वो ख़त्म कर दे।